Okay, friends. Now the most important thing is what? Your sales is over, your margin over. Now we are coming to the cost variances, right? अगर हम लोगों ने जो सोचा था उससे अगर ज्यादा cost लगाए तो आपका adverse हो जाएगा, अगर हमने सोचा था उससे कम cost लगाए तो हमें favorable हो जाएगा. तो आप जरा लिखिए analysis of material, just you write analysis of material, comma labor, comma variable overhead. Analysis of material, comma labor, comma variable overhead is always based on actual production. Is always based on actual production. Okay, just you take your question number 4. Question number 4 and page number 11.8. Question number 4, page number 11.8 and continue to 11.9. Question number 4, page number 8, continue to this. To produce a product, three types of material are required as per the following standard, right? To produce a product, three types of material are required as per the following standard. Material A, material B and material C is 100 kg, 60 kg, 40 kg at the rate of 5, 10 and 15. The standard loss in 10% of the gross input during a given period. Following were the details of material used for the production of output of 4500. Material A, B and C 2800, 1600, 900, 5300, price 6, 9 and 14. 6, 9 and 14. You are required to ascertain various material cost variance. मैंने आपको क्या बताया था कि material, labor, variable overhead. First lecture में मैंने आपको बताया था material, labor and variable overhead is always based on actual production. Material, labor, variable overhead is always based on actual production. Okay. तो कैसे करेंगे friends? This is solution. It means standard input for actual output. Standard input for actual output. Okay. अब देखो friends ये क्या बोल रहे हैं. Okay. If I put material, it means standard input. Okay, then this is your normal loss and output. Okay, it means if you are putting 200 kg, then there is a loss of 10% of 200 is 20 and output is 180. 200 kg में से loss 10% of 200 is 20 kg and your output is 180 kg. Okay, 180 kg. और ये 200 किस ratio में होना चाहिए? In the ratio of 100A, then 60B and 40C. It means question में क्या दे रखा है? If you put 100 kg of A, 60 kg of B and 40 kg of C, we will get 200 kg input and 200 में से 10% is a loss and output of this 180. Now what is your actual output? Your actual output is 4500 kg. What is your actual output is 4500 kg. Your actual output is 4500. 4500 में आपको इनपुट क्या लगेगा? 4500 into 200 divided by 180 into 200 divided by 180. 4500 200 divided by 180 and this comes to 5000 kg. 5000 kg and this 5000 kg in the ratio of A, B and C, in the ratio of 100 is to 60 is to
40. It means 5000 divided by 200 in 200 is 2500, 1500 and 1000. Say yes or no. This is your standard input. Standard input for actual output. Standard input is 200 kg. Normal loss 10% of 200 and output is 180 kg. It means 100, 60, 40 से मिलके 200 बनेगा. 200 से output 180. 180 के लिए हमें कितना input चाहिए? 200. If your actual production is given, actual output is given 4500, तो आपको input कितना लगेगा? 4500 into 200, it means 5000. 5000 in the ratio of 100 is to 60 is to 40, 2500, 1500 and 1000. Say yes or no. 2500, 1500 and 1000. Say yes or no. Perfectly clear or not? Perfectly clear or not? Okay. Then step number one, tabular form. This is your step number one. Okay. This is tabular form. Material variance and your actual production is 4000. Actual production is 4500 kg. It means standard actual input quantity rate amount quantity rate amount input A B C is 2500 kg, 1300 kg, 1000 kg. Okay, price is 5, 10 and 15. Actual quantity is 2800. $1600, 900. 5300, rate is 6, rate is 9, rate is 14. $2500 into 5, $12,500. $1500 into 10. 15,000, 1,000 into 15, 15,000, 12,500 plus 15 plus 15 is 42,500, 2,800 into 6, 16,800, then 1,600 into 9, is 14,400, 900 into 14 is 12,600, 16,800
14, 400, 12, 600 is 43, 800. So yes or no? Okay, then material cost variance 42,500, 43,800, 42,500 minus 43,800 is 1,300 adverse. ये आपको क्लियर हुआ कि नहीं हुआ फ्रेंड्स? बोलो. This is your material variance. Material variance, actual output, this is given in the question. Standard input हम लोगों ने निकाल लिया note number 1 में 5000. उसका rate अपने को दे रखा है. ये अपना standard cost आ गया. Then actual ये आपका quantity है. ये actual rate आ गया. ये आपका actual cost आ गया. First is material cost variance. What is the material cost variance? क्या cost आपने सोचा था? क्या cost आपको actual में लगा है? उसके दो part. एक को फ्रेंड्स हम लोग बोलेंगे हुज रेस्पॉन्सिबल. इट मीन्स फॉर्मूला आपका हो गया स्टैंडर्ड कॉस्ट माइनस एक्चुअल कॉस्ट. फॉर्मूला इज नॉट रिक्वायर्ड बिकॉज हम लोगों ने सब टेबुलर फॉर्म में दे रखा है. आगे चल के जो मिसिंग फिगर आएंगे वहां पे भी फॉर्मूला की कोई जरूरत नहीं है, पर फिर भी हम बना लेते हैं राइट. अगर आपको याद करने के लिए कुछ आपको हैबिट है तो आप अपने हिसाब से चलिए राइट. दिस इज material usage variance and material rate variance. It means A, B and C. 2500, 1500. उसके सामने 2800, 1600, 900. Whenever there is a quantity part, multiply by standard rate 5, 10, and 15. It means 2500 minus 2800 into 5 is 1500 adverse. Then 1500 less 1600 into 10 is 1000 adverse. Then 1500 favorable. Okay, so finally is 1000 adverse. सही आंसर है. क्या कॉस्ट आपने सोचा था? इट मींस आपने सोचा था 2500 मटेरियल लगेगा, लगा 2800 रेट. इट मींस एडवर्स. आपने ये कॉस्ट वेरिएंस है राइट. 1500 सोचा था, लगा 1600, 10 1000 सोचा था, 900 रेट एंड दिस रेट वेरियंस. रेट में आपका क्या है? ये 5 माइनस 6 देन 10 माइनस 9 देन 15 माइनस 14 इंटू व्हेनेवर देयर इज अ रेट पार्ट मल्टीप्लाई बाई एक्चुअल क्वांटिटी 2800. इट मींस 2800 एडवर्स. वाई एडवर्स बोलो? बिकॉज हमारा स्टैंडर्ड रेट था 5 लेकिन एक्चुअल रेट हमारा 6 एंड मल्टीप्लाई बाई एक्चुअल क्वांटिटी. दिस इज स्टैंडर्ड क्वांटिटी देन एक्चुअल क्वांटिटी इनटू स्टैंडर्ड रेट 10 and 9 and 1600. इट मीन्स 1600 फेवरेबल. देन 900, it means 900 favorable. So total 1600 favorable,
then 900 favorable minus 2800, it means 300 adverse. 300 एडवर्स. क्या रेट सोचा था 5, क्या रेट आ रहा है अपना, क्या रेट सोचा था 5, क्या रेट आ रहा है 6. 2800, 10 माइनस 9, 1600, 15, 14 एंड 300. और सबसे बड़ा बेनिफिट है कि 5 सोचा था 6 आया, 10 सोचा था 9 आया इन दिस. तो दिस प्लस दिस इक्वल टू सही है. चलो ये आपका क्या हो गया, पहला मटेरियल यूसेज वेरिएंस हो गया, ये आपका क्या हो गया मटेरियल रेट वेरिएंस, मटेरियल यूसेज मटेरियल रेट. परफेक्टली क्लियर, 2800, 1600, 900, परफेक्टली क्लियर. अब मटेरियल यूसेज का, जैसे अपन सेल्स और मार्जिन वॉल्यूम करते थे, मटेरियल यूसेज के दो पार्ट होंगे, सब यूसेज और मिक्स. और सब यूसेज का एक पार्ट होगा इज ए यील्ड. ओके ओके, वो भी मैं आपको कराता हूं. तो मटेरियल दिस इज योर मटेरियल सब यूसेज dividing to material uses, material usage variance dividing to material sub uses and this is your material mix variance. Material sub uses, material sub uses means totality input. 5 socha tha, laga kitna 5300. 5000 minus 5300, kitne ka loss ho gaya 300. Whenever there is a quantity part, multiply by standard rate. 42,500, it means 42,500 divided by 5,000. It means 5 less 5300 into 42,500 divided by 5,000 is 2,550 adverse. मटेरियल सब यूसेज वेरियंस, मटेरियल सब यूसेज वेरियंस इज 5000, 5 की जगह 5300, इट मीन्स टोटल स्टैंडर्ड क्वांटिटी माइनस टोटल एक्चुअल क्वांटिटी इनटू स्टैंडर्ड एवरेज रेट. ये हमेशा किसके ऊपर डिपेंड करेगा, ये हमेशा डिपेंड करेगा इनपुट के ऊपर. ओके okay? और एक मैं आपको कराता हूँ विच इज बेस्ड ऑन आउटपुट, वो उसको बोलते हैं मटेरियल मटेरियल यील्ड वेरियंस, यील्ड वेरियंस, मटेरियल यील्ड वेरियंस. इट मींस ये आपका इनपुट, ये आपका आउटपुट, ये आपका इनपुट और ये आपका आउटपुट. देखो 5000 से आपको आउटपुट कितना मिल रहा है 4500. इफ यू आर पुटिंग 5000 आपको आउटपुट कितना आ रहा है 4500. इफ यू आर पुटिंग 5000 आपको आउटपुट कितना आ रहा है 4500. इफ यू आर एक्चुअली पुटिंग 5300 तो कितना आएगा 5000 केजी से 4500, 5300 से आपको कितना आएगा, इट मींस 4500 into 5300 divided by 5000. Okay, 4500 into 5000, 4500 into 5300 divided by 5000 is 4770.
47770 उसके सामने आपको आउटपुट कितना आ रहा है, ओनली 4500। आर यू गेटिंग इट? मींस अगर आप 5000 इनपुट डालते हो तो आपको आउटपुट कितना आता है, 4500, ये तो दे रखा है। 5000 अगर इनपुट डालेंगे, क्वेश्चन में आपको दे ही रखा है, अगर 5000 इनपुट डालेंगे तो आउटपुट कितना आ रहा है, 4500। तो 5300 डालेंगे तो क्या आएगा, 5300 से आपको आएगा 4500 5300 5 4770। 4770 और एक्चुअल में आपको कितना आ रहा है, इसका मतलब 270 kg ऑफ फिनिश गुड्स का आपको क्या हो गया, लॉस। 270 kg ऑफ फिनिश गुड्स का आपको क्या हो गया, लॉस। इट मींस आपको कॉस्ट क्या आएगा, इट मींस 42500 इज द कॉस्ट फॉर द आउटपुट ऑफ 4500। और व्हेनेवर देयर इज अ क्वांटिटी पार्ट मल्टीप्लाई बाय स्टैंडर्ड रेट, इट मींस 42500 इज द कॉस्ट, 42500 इज द कॉस्ट, 42500 इज द कॉस्ट ऑफ 4500 आउटपुट। तो 1 केजी का क्या हो जाएगा, इट मींस 42500 इन 42500 डिवाइडेड बाय 4500 एंड मल्टीप्लाई बाय 270, इट मींस दिस कम्स टू 2550 एडवर्स। आपका क्या फॉर्मूला हो जाएगा, इट मींस योर मटेरियल यील्ड वेरिएंस इट मींस स्टैंडर्ड आउटपुट फ्रॉम एक्चुअल मिक्स माइनस एक्चुअल आउटपुट फ्रॉम एक्चुअल एक्चुअल मिक्स इनटू स्टैंडर्ड एवरेज रेट ऑफ आउटपुट। क्या बोल रहे हैं, इट मींस स्टैंडर्ड आउटपुट फ्रॉम एक्चुअल मिक्स माइनस एक्चुअल आउटपुट फ्रॉम एक्चुअल मिक्स इनटू स्टैंडर्ड एवरेज रेट ऑफ आउटपुट। इसको हम क्या बोलेंगे, मटेरियल यील्ड वेरियंस। स्टैंडर्ड आउटपुट फ्रॉम एक्चुअल मिक्स माइनस एक्चुअल आउटपुट फ्रॉम एक्चुअल मिक्स इनटू स्टैंडर्ड एवरेज रेट ऑफ आउटपुट। स्टैंडर्ड आपका क्या था, 5000 अगर आपने इनपुट डाला है तो आपको आउटपुट कितना आना चाहिए, 4500 तो दे ही रखा है ना, 5 से हमें कितना आएगा, जब हमने 5300 डाला तो हमें ज़्यादा आना चाहिए, कितना आना चाहिए, 4770। लेकिन 5300 डालने के बाद भी अपने को आउटपुट तो कितना मिल रहा है, ओनली 4500, तो अपने को ये लॉस हो गया। और ये हमेशा दोनों आपको क्या मिलेंगे, टैली। ये हमेशा आपको क्या मिलेंगे फ्रेंड्स बोलो टैली। अब आपका क्या आ जाएगा, मटेरियल मिक्स वेरियंस, आपको क्या आ जाएगा फ्रेंड्स, इज योर मटेरियल, आपको आ जाएगा आपका मटेरियल मिक्स वेरियंस। ओके, अब आप देखिए जरा टेबल में आ जाइए फ्रेंड्स, इट मींस ये आपका टेबल है, 2500 व्हेन द इनपुट इज 5000, 1500 व्हेन द इनपुट इज एंड 1000 व्हेन द इनपुट इज 5000। इट मींस दिस इज योर ए बी सी, इट मींस 2500 व्हेन द टोटल इनपुट इज 5000,
then 1500 when the total output is input is 5000, 1000 when the total input is 5000, but actual is 5300, 5300, 5300. Is 2650. 1500 divided by 5000 is 1590. 5300 is 1060. जबकि आपके सामने एक्चुअल आपने इनपुट डाला है 2800, एक्चुअल इनपुट डाला है 1600, एक्चुअल इनपुट डाला है 900. एंड व्हेनेवर देयर इज अ क्वांटिटी पार्ट मल्टीप्लाई बाय स्टैंडर्ड रेट 5, 10 एंड 15. Say yes, or no. It means 2650 minus 2800 into 5 is 750 adverse, then 1590 minus 1600 is 100 adverse, and 1060 minus 900 into 15 is 2400. Favorable. तो मिलके क्या हो जाएगा 750 adverse, 100 adverse and 2400 favorable is 1550 and favorable. सही है, सुनो परफेक्टली मीन्स दिस इज ए कंप्लीट सम. आपको ना मटेरियल, दिस इज योर मटेरियल मिक्स, मटेरियल मिक्स वेरिएंस, मटेरियल मिक्स वेरिएंस ए 2500, 5000, 5300 ये आ जाएगा आपका, देन बी 1500, 5000, देन सी 1000, 1500. ये आपका क्या आ जाएगा मटेरियल यूसेज वेरियंस. आपका क्या था मटेरियल यूसेज वेरियंस, मटेरियल यूसेज वेरियंस इज 1000 एडवर्स, 1000 एडवर्स ही था ना फ्रेंड्स, उसका ये और ये दोनों का टोटल 2550 एंड 1550 इज 1000 एडवर्स. और ये सब यूसेज और यील्ड हमेशा क्या रहेंगे आपके सेम. सम यूसेज और यील्ड, सब यूसेज और यील्ड वेरियंस हमेशा आपके क्या रहेंगे सेम. सब यूसेज और यील्ड हमेशा आपके क्या रहेंगे इट्स सेम. सब यूसेज एंड यील्ड हमेशा आपके क्या रहेंगे फ्रेंड्स, बोलो इट्स सेम. सब यूसेज एंड यील्ड आपके हमेशा क्या रहेंगे सेम. परफेक्टली क्लियर नोट. पहला आपने ये हमेशा स्टेप्स क्या रहेंगे, स्टैंडर्ड इनपुट फॉर एक्चुअल आउटपुट वो निकाल लो, टेबल बनाओ मटेरियल कॉस्ट वेरियंस, मटेरियल यूसेज, मटेरियल रेट, देन मटेरियल सब यूसेज, मटेरियल यील्ड एंड मटेरियल मिक्स. मैक्स टू मैक्स दे कैन आस्क दिस मच, मैक्स टू मैक्स दे कैन आस्क दिस मच. ओके, और थोड़ा प्रैक्टिस कराता हूँ आपको ना फ्रेंड्स. आप देखो जरा यार क्वेश्चन नंबर 5, क्वेश्चन नंबर 5 पेज नंबर 11.11 एंड कंटिन्यू ऑन 11.12.
The standard set of a chemical mixture of a firm is as under. The standard set of chemical mixture of a firm is as under. Material A and B, standard mix 40 and 60, standard price per kg 20 and 30. The standard loss in production is 10% during the period. The actual consumption and the price of an output of 189 is as under. Material A and B, actual quantity input in kg, standard prices 18 and 34. Calculate the variances. कभी भी रहेगा material का कभी भी रहेगा analysis of material labor variable overhead. Analysis of material labor variable overhead is always based on actual production. Analysis of material labor variable overhead is always based on actual production. कैसे करेंगे friends? This is note number 1. Standard input or actual output. Standard input for actual output. Standard input for actual output. Okay. It means suppose input is 100 kg. Okay. Then there is a normal loss is 10% of 100 is 10 kg. So output will be 90 kg, right? Actual output is 189 is 189 into 100 by 90. This is 189 into 100 by 90 is 210 kg, and this should be in the ratio of A and B, in the ratio of 40 is to 60. It means into 40% is 84 kg and 126 kg. Say yes or no. 84 and 126. It means your क्या दे रखा है फ्रेंड्स वापस से आई रिपीट वंस सम द स्टैंडर्ड सेट फॉर ए केमिकल मिक्सचर ऑफ ए फर्म इज एज अंडर. द स्टैंडर्ड सेट फॉर ए केमिकल मिक्सचर ऑफ ए फर्म इज एज अंडर. मटेरियल ए एंड बी, स्टैंडर्ड मिक्स 40% 60%, स्टैंडर्ड प्राइस 20 एंड 30. द स्टैंडर्ड लॉस इन प्रोडक्शन इज 10% ड्यूरिंग द पीरियड. The actual consumption and the price for an output of 189 kg. Material A and B, actual quantity, standard price, calculate the variances. It means हम लोगों ने क्या लिया friends? This is your standard input for actual output. Input is 100, my normal loss 10% of 100, my output is 90. तो एवरी 90 के लिए 100 चाहिए. व्हाट इज माय एक्चुअल आउटपुट? 189 बाय 90 आपको कितना आएगा? 210 इन द रेशियो ऑफ ए एंड बी, 210 इन द रेशियो ऑफ ए एंड बी, 84 एंड 126. सही यस नो फ्रेंड्स? अब इसको टेबल में डाल दो और सॉल्व कर लो. ठीक है, यस नो फ्रेंड्स? इट मींस देन योर स्टेप नंबर 1, step number 1 is a material variance based on actual output of 189 kg. Actual output of 189 kg. It means standard actual input quantity
रेट, अमाउंट, क्वांटिटी, रेट, अमाउंट, इनपुट ए बी 84 केजी एंड 126 केजी। जब भी हम लोगों ने कैलकुलेट किया था ना 84 है 126, उसका रेट क्या रहेगा, व्हाट इज द रेट इन क्वेश्चन, 20 एंड 30। जब एक्चुअल में हम लोगों ने किया तो 90 केजी एंड 120 केजी, 18 एंड 34। It means 84 plus 126, 210, 84 into 20, 1680, 126 into 30, प्लस 1680 इज 5460। सही है, सुनो 84 126 210, 8 is 20 30 1680 3780 टोटल, देन 90 120 इज 210, 90 into 18 इज 1620, 120 into 34 is 4080, 1620 plus 4080 is 5600. Actual 90 120 18 34 1620 4080 57. Now you come to material cost variance. क्या कॉस्ट सोचा था 5460, क्या कॉस्ट आ रहा है 5700, 5460 5700 इज 240 एडवर्स, मटेरियल यूसेज वेरियंस, मटेरियल रेट वेरियंस, ए बी 84 126 90 120 20 and 30. Whenever there is a quantity part, multiply by standard rate. Whenever there is rate part, multiply by actual quantity. Okay. 84 की जगह 96 into 20 is 120 adverse. Then 126 minus 120 into 30 is 180 favorable. Minus 120 is 60 favorable. Then 20 18, 30, 34 into 90 and 120. 20, 18 into 90 is 180 favorable. 30 less 34 into 120 is 480 adverse. 480, 180 favorable is 300 adverse, 60 favorable and आपका is this clear or not? First is a material cost variance. क्या cost सोचा था? 5460, क्या cost आ रहा है 5700, कितने का loss हो गया 240, क्या कॉस्ट सोचा था
5460 क्या कॉस्ट आ रहा है 5700 ओके ए एंड बी 84 126 90 एंड इनटू दिस ये आपका आ जाएगा रेट आपका ये आपका रेट वेरियंस है रेट और अगर आपको फॉर्मूला लिखना है तो दिस इज योर स्टैंडर्ड कॉस्ट माइनस एक्चुअल कॉस्ट दिस इज स्टैंडर्ड क्वांटिटी एक्चुअल क्वांटिटी स्टैंडर्ड रेट एक्चुअल रेट एंड एक्चुअल क्वांटिटी स्टैंडर्ड रेट एंड एक्चुअल क्वांटिटी सही है सुनो क्या कॉस्ट आपने सोचा था क्या कॉस्ट आपको लगा है दैट इज ए मटेरियल कॉस्ट देन प्रोडक्शन मैनेजर की रेस्पॉन्सिबिलिटी देन रेट मैनेजर की रेस्पॉन्सिबिलिटी बोलिए एकदम क्लियर हो रहे हैं अब यूसेज के दो पार्ट सब यूसेज एंड मिक्स एंड यील्ड यूसेज इट मींस मटेरियल यूसेज वेरियंस क्या आया था मटेरियल यूसेज वेरियंस 60 फेवरेबल हमारा मटेरियल यूसेज वेरियंस क्या 60 फेवरेबल अब इसके मटेरियल सब यूसेज वेरियंस एंड मटेरियल मिक्स वेरियंस मटेरियल सब यूसेज 210 और एक्चुअल में भी 210 means 210 minus 210 into standard average rate whenever there is a quantity part multiply by standard rate standard average rate 5460 it means 5460 divided by 210 and this comes to 0 then you come to material yield variance yield variance ये हमेशा comparison होता है किसका in terms of input ये किसका होता है in terms of input और ये हमेशा किस पे रहेगा in terms of output it means input and output 210 से कितना आना चाहिए 189 actual में भी कितना put किया है 210 एक्चुअल प्रोडक्शन 189 उसके सामने 189 इनटू स्टैंडर्ड कॉस्ट 5460 डिवाइडेड बाय 189 एंड दिस कम्स टू 0 इट मींस अगर हम लोग इनपुट डाल रहे हैं 210 तो हमें आउटपुट कितना आना चाहिए 189 ये हम लोग इनपुट डाल रहे हैं 210 तो हमें आउटपुट कितना आ रहा है 189 तो ये 210 डाला तो हमको कितना आना चाहिए इट मींस 210 से 189 तो 210 से 189 के सामने 189 5460 ये आपका क्या हो गया मटेरियल यील्ड वेरियंस ये आपका क्या हो गया मटेरियल यील्ड वेरियंस अब आ जाइए आप फ्रेंड्स मटेरियल मिक्स वेरियंस इट मींस ए एंड बी क्या आपने इनपुट सोचा था 84 व्हेन द टोटल इज 210 126 व्हेन द टोटल इज 210 It means 84 when the total is 210 and 126 when the total is 210 and actual input is also 210 and 210. It means 126. Actual is 90, 120. Standard rate is 20 and 30. 84, 90 into 20 is 120
एडवर्स 126 माइनस 120 इंटू 30 इज 180 फेवरेबल, सो टोटल इज 60 फेवरेबल, और ये 60 फेवरेबल आपका टैली हो गया, सही है सर, आपका 60 यहाँ पे टैली हो जाएगा। बोलो या सुनो फ्रेंड्स, आपका 60 यहाँ पे टैली हो जाए। फॉर्मेट आपको सेम फॉलो करना है, कोई भी मिसिंग फिगर के लिए 60 फेवरेबल, आपका 60 फेवरेबल के साथ ये 60 फेवरेबल आपका टैली हो जाएगा। या सुनो, 60 के साथ आपका 60 टैली हो जाएगा। और आपको एक बहुत अच्छा क्वेश्चन कराता हूँ मिसिंग फिगर का, यू टेक क्वेश्चन नंबर 6 पेज नंबर 11.13 एंड कंटिन्यू ऑन 11.14। ओके, मिसिंग फिगर का क्वेश्चन है, काफी अच्छा क्वेश्चन है। एक कंपनी प्रोड्यूसेज ए प्रोडक्ट एक्स, एक कंपनी प्रोड्यूसेज ए प्रोडक्ट एक्स यूजिंग रॉ मटेरियल ए एंड बी, a company produces a product x using raw material a and b, the standard mix of a and b is 1:1. a company produces a product x using raw material a and b, the standard mix of a and b is 1:1 and the standard loss is 10% of the input. Now you are required to compute the missing information indicated by question mark बेस्ड ऑन द फॉलोइंग डाटा। स्टैंडर्ड प्राइस आपको दे रखा है, एक्चुअल इनपुट आपको दे रखा है, एक्चुअल आउटपुट आपको मिसिंग है। ओके, एक्चुअल प्राइस आपको दे रखा है, स्टैंडर्ड क्वांटिटी आपको दे रखा है, यील्ड सब यूसेज वेरियंस आपको दे रखा है, मिक्स वेरियंस आपको दे रखा है क्वेश्चन मार्क में, यूसेज वेरियंस क्वेश्चन मार्क में, प्राइस वेरियंस क्वेश्चन मार्क एंड कॉस्ट वेरियंस। कुछ सोचने का नहीं, बस यू ट्राई टू अरेंज ऑल द इंफॉर्मेशन इनटू टेबुलर फॉर्म। कैसे फ्रेंड्स? इट मींस स्टैंडर्ड इनपुट और स्टैंडर्ड इनपुट फॉर एक्चुअल आउटपुट, स्टैंडर्ड इनपुट फॉर एक्चुअल आउटपुट। ओके, अगर आपने इनपुट डाला 100 kg, आपको लॉस हो जाएगा 10% ऑफ 100 इज 10 kg, आपका आउटपुट आएगा, आउटपुट आपका आएगा इज ए 90 kg। सही है सुनो फ्रेंड्स, 90 kg। अब आपका एक्चुअल आउटपुट आपको नहीं मालूम है, ठीक है, और ये 100 किस रेशियो में रहेगा, ए एंड बी इन द रेशियो ऑफ 1:1, इसका मतलब 50 kg एंड 50 kg, ये आपको दे रखा है 50 kg एंड 50 kg, ठीक है। इसके बाद आप बना लीजिए फ्रेंड्स इज ए टेबल, इट मींस योर मटेरियल वेरियंस, मटेरियल वेरियंस बेस्ड ऑन एक्चुअल आउटपुट, वो अपने पास नहीं है। ओके, देन यू गो टू स्टैंडर्ड एक्चुअल इनपुट क्वांटिटी रेट अमाउंट, क्वांटिटी रेट अमाउंट, कौन कौन से इनपुट हैं, ए एंड बी। ओके, रेट इज 20
4 and 30. Okay, actually is 40 and 70. 40 and 70 is 110. And the actual price is 30 and ये आपका missing है. सही है सुनो friends. Okay, then you come to material cost variance. Standard and actual मिला के आपका है 1300 S. मेटेरियल यूसेज वेरियंस मेटेरियल रेट वेरियंस इट मीन्स ए बी स्टैंडर्ड रेट आपका रहेगा 24 एंड 30. अपने को क्वांटिटी नहीं मालूम है लेकिन स्टैंडर्ड रेट ये रहेगा. रेट में 24 माइनस 30 इंटू 40 एंड 30 माइनस समथिंग इंटू 70. यहां तक आपको क्लियर हुआ फ्रेंड्स? क्या क्या आपने को दे रखा है फ्रेंड्स? दिस इज योर मटेरियल वेरियंस. मटेरियल वेरियंस बेस्ड ऑन एक्चुअल आउटपुट. लेकिन अपने पास एक्चुअल आउटपुट मिसिंग है. देन स्टैंडर्ड. स्टैंडर्ड में इनपुट क्वांटिटी रेट अमाउंट. क्वांटिटी रेट एंड अमाउंट ए एंड बी. एंड द रेट आपको दे रखा है. एक्चुअल क्वांटिटी आपके पास है. एक्चुअल रेट आपके पास है. दिस इज योर मटेरियल कॉस्ट वेरियंस इज 1300 गिवन. नाउ ए एंड बी मटेरियल यूसेज वेरियंस आ जाएगा. मटेरियल रेट वेरियंस. ए रेट अपने को दे रखा है लेकिन बी का रेट एक्चुअल नहीं. स्टैंडर्ड रेट अपने पास है 24 एंड 30. सही है सुनो फ्रेंड्स. देन यू कम टू यूसेज वेरियंस के दो पार्ट हो जाएंगे. दिस इज योर मटेरियल यूसेज वेरियंस. उसके दो पार्ट. एक आपका मटेरियल मटेरियल सब यूसेज एंड मटेरियल मिक्स वेरियंस. मटेरियल यूसेज के दो पार्ट इज एंड मटेरियल सब यूसेस. ओके. और मटेरियल सब यूसेस इज मींस टोटलिटी. ओके. फिर इसका आएगा इज ए मटेरियल यील्ड वेरियंस. बराबर. मटेरियल यील्ड वेरियंस आपको दे रखा है इज ए 270 एंड एडवर्स. आपको मटेरियल यूसेज मटेरियल यील्ड वेरियंस आपको दे रखा है 270 एडवर्स. इसका मतलब आपका ये वेरियंस भी क्या होगा 270 एडवर्स. ये क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? मटेरियल सब यूसेज मटेरियल यील्ड आपको दे रखा है. मटेरियल यील्ड एंड मटेरियल सब यूसेज हमेशा क्या होता है इज ए सेम. क्योंकि ये क्या रहेगा इन टर्म्स ऑफ रहता है इनपुट और ये रहता है हमेशा इन टर्म्स ऑफ आउटपुट. ये हमेशा क्या रहेगा इन टर्म्स ऑफ आउटपुट और ये हमेशा क्या रहेगा इन टर्म्स ऑफ इनपुट. लेकिन दोनों का जो फाइनल आंसर है वो हर क्वेश्चन में दोनों का जो फाइनल आंसर है वो आपको हर क्वेश्चन में क्या मिलेगा सेम मिलेगा. दोनों का जो फाइनल आंसर है वो आपको क्या मिलेगा सेम. अब देखो आपके पास क्या दे रखा है. हाँ एक्चुअल इनपुट आपके पास है 110. एक्चुअल इनपुट है आपके पास बोलो 110. और इसको हम हमेशा किससे मल्टीप्लाई करते हैं स्टैंडर्ड एवरेज रेट. इट मींस टोटल स्टैंडर्ड क्वांटिटी माइनस टोटल एक्चुअल क्वांटिटी
इनटू स्टैंडर्ड एवरेज रेट। बराबर, अब देखो स्टैंडर्ड एवरेज रेट कैसे निकलेगा, क्योंकि अपने को पता है कि जो स्टैंडर्ड का जो रेशो है वो 1:1 में है। स्टैंडर्ड का जो रेशो है, जो अपने को दे रखा है कि स्टैंडर्ड इनपुट क्या चाहिए इन द रेशो 1:1, इसका मतलब हमारा रेट क्या है 24 into x plus 30x divided by x plus x, it means this comes to 24 plus 30 divided by 2 is 27, 27x आपका क्या आ जाएगा इज ए एवरेज रेट, आपका क्या आ जाएगा बोलो एवरेज रेट 24 into x plus 30x आपका क्या इतना हो गया इज 54x डिवाइडेड बाई आपका 2x हो जाएगा, 2x इनपुट हो गया ना हमारा, हमारा इनपुट कितना हो गया 2x, तो आपका क्या हो जाएगा 27। एवरेज रेट आपका क्या हो जाएगा, एवरेज रेट आपका हो जाएगा 27। ओके, और ये है 270, इट मींस 270 डिवाइडेड बाय 27 आपका x का वैल्यू आ गया 10, एंड बिकॉज दिस इज एडवर्स है, इसका मतलब यहां पर क्या रहा होगा बोलो, यस फ्रेंड्स बोलो यस, आपका इनपुट हो गया स्टैंडर्ड इनपुट आपका हो गया 100, इसका मतलब अगर स्टैंडर्ड इनपुट 100 है, इसका मतलब 1:1 का रेशो है, 1:1 का रेशो है, ये क्या आएगा आपका 50, ये आपका क्या आएगा 50, देन 50 into 24 is 1200 एंड 50 into 30 is 1500, 1200 plus 1500 is 2700, राइट, इट मींस 2700 और आपका कॉस्ट वेरियंस है 1300 एडवर्स, इसका मतलब 2700 plus 1300 is 4000, अगर ये 4000 आता है, ये आपके पास है 1200, तो बैलेंसिंग फिगर क्या हो जाएगा, इट मींस -1200 is 2800 को 70 से डिवाइड करेंगे क्या आएगा आपको 44। एक बार आपका टेबल हो गया तो फिर किसी की औकात नहीं कि आपको रोक दे करके ना, इट मींस अब आप आ जाइए 50 minus 40 into 24 is 240 favorable, then 50 70 20 600 adverse 240 favorable, it means 360 adverse आ जाएगा, standard quantity actual quantity into standard rate, then 30 and this is 46 240 adverse 10 700 adverse, it means 240 plus 700 is 940 adverse, 940 adverse plus 360 adverse equal to 1300 adverse, say yes or no। अब आ जाइए 100 110, अगर आप एवरेज रेट करेंगे तो देखो वही आ जाएगा एवरेज रेट क्या, 100 minus 110, इट मींस 100 minus 110 into 2700 divided by 100 एंड दिस कम्स टू 270 एडवर्स। मटेरियल यील्ड वेरियंस कैसे कैलकुलेट करेंगे, मटेरियल यील्ड वेरियंस ऑलवेज इन टर्म्स ऑफ आउटपुट, ओके, सो दिस इज योर मटेरियल
yield variance input output. Input output 100, then the output is 90. 110, output is 99. 99 ki jagah we are getting only 90. 2700 divided by 90, and this comes to 270 adverse. Say yes or no, friends. Ye aapka kya ho jayega? 270 adverse. 100 se 90, 110 se 99. 99 ki jagah 90, 2700, 270 adverse. Bolo yes or no, friends. Okay, then material mix variance A and B. It means A 50 out of 100 out of 110 is 55. 50 out of 100 out of 110 55. 55 की जगह एक्चुअल में 40 and 70 इनटू व्हाट इज द रेट 24 and 30. इट मींस 55 माइनस 40 इनटू 24 इज 360 favorable. 55 minus 70 into 30 is 450 adverse, and this comes to 90 adverse. 90 adverse 270 adverse plus 90 adverse is 360 adverse. Ye 360 आपको क्या आ जाएगा? मेन आपका कैच पॉइंट ये वाला था. कैच जो आपका है वो ये है. ये आपका कैच वाला पॉइंट था. Perfectly clear or not? और अगर आपको ये x नहीं करना है तो आप इसको ऐसे भी ले सकते हो कि सपोज 24 इंटू 1 kg प्लस 30 इंटू 1 kg डिवाइडेड बाई 1 plus 1 kg 27 आ जाएगा आपका. ऐसे भी आप कर सकते हैं. एवरेज रेट परफेक्टली क्लियर हो रहा हूँ. बोलिए राइट फ्रेंड्स. अब आप आ जाइए फ्रेंड्स. आपको और भी एक बोलता हूँ, आपको क्या ध्यान रखने लायक है. जो लोग मेरे इंटर में स्टूडेंट थे उनको तो पता होगा करके, और जो फाइनल में है मैं उनको बता देता हूँ करके ना. इन द एब्सेंस ऑफ इंफॉर्मेशन, बोलो जो लोग अपने इंटर में डीकेसी स्टूडेंट थे
वो बोलेंगे साथ में, इन द एब्सेंस ऑफ इंफॉर्मेशन, इन द एब्सेंस ऑफ इंफॉर्मेशन द बेस्ट मेथड फॉर वैल्यूएशन, इन द एब्सेंस ऑफ इंफॉर्मेशन, इन द एब्सेंस ऑफ इंफॉर्मेशन द बेस्ट मेथड फॉर वैल्यूएशन इज फीफो एंड द प्राइस इज स्टैंडर्ड. मेथड ऑफ वैल्यूएशन क्या रहेगा? फीफो. और प्राइस क्या रहेगा आपका? स्टैंडर्ड. ओके, देख लीजिए. विनायक लिमिटेड प्रोड्यूसेज एन आर्टिकल, दिस इज योर क्वेश्चन नंबर 7, पेज नंबर 11.15, कंटिन्यू टू 11.16. विनायक लिमिटेड प्रोड्यूसेज एन आर्टिकल ब्लेंडिंग टू रॉ मटेरियल्स ए एंड बी. इट ऑपरेट्स ए स्टैंडर्ड कॉस्टिंग सिस्टम. द स्टैंडर्ड मिक्स ऑफ ए एंड बी इज 40 एंड 60 रेस्पेक्टिवली, व्हाइल देयर स्टैंडर्ड प्राइस पर केजी इज 4 एंड 3. द नॉर्मल लॉस इन प्रोसेसिंग इज 15% ड्यूरिंग अप्रैल. द कंपनी प्रोड्यूस्ड 1700 केजी ऑफ आउटपुट. द पोजिशन ऑफ स्टॉक एंड द परचेज फॉर द मंथ ऑफ अप्रैल इज एज अंडर. मटेरियल ए एंड बी, स्टॉक 1st अप्रैल, स्टॉक 30th अप्रैल, परचेज्ड टोटल कॉस्ट. एनालाइज द मटेरियल कॉस्ट वेरियंस इनटू प्राइस, फिक्स एंड यील्ड. हमसे तीन ही पूछे हैं लेकिन हम पूरा दे देंगे. विनायक लिमिटेड एंड विनायक लिमिटेड प्रोड्यूसेज एन आर्टिकल ब्लेंडिंग टू रॉ मटेरियल्स ए एंड बी. इट ऑपरेट्स ए स्टैंडर्ड कॉस्टिंग सिस्टम. द स्टैंडर्ड मिक्स ऑफ ए एंड बी इन द रेशियो ऑफ 40:60 respectively at the rate of 4 and 3. The normal loss in processing is 15%. It means standard input for actual output. Standard input for actual output. Input loss and output. Suppose input is 100 kg, loss is 15% of 100 is 15 and this comes to 85. But suppose your actual output is 1700 kg. So 1700 into 100 by 85. 1700 into 100 by 85 is 2000 kg. और ये रहेगा in the ratio of A and B. In the ratio of A and B, 40% of A and 60% of B. It means 800 kg and 1200 kg. Say yes or no. Kya bol rahe? Standard input for actual output. Input is 100. The loss is 15%. Of 100 is 15. Output is 85. And the output is 85, the input is 100, and the output is 1700, input will be 1785 is 2000. 40% of this to 800, 60% is 1200. So yes, this is what your standard input. This is what your standard input. Ab aap aa jaiye your actual input for actual output. Actual input for actual output. This is A, B. Opening stock
purchases क्लोजिंग स्टॉक, ये हमारा क्या होगा एक्चुअल कंजम्पशन, ओपनिंग स्टॉक 35 kg, 40 kg, इनपुट 800, 1200, क्लोजिंग स्टॉक 5 and 50, 35 plus 800 minus 5 is 830, 40 plus 1200 minus 50 is 1190. इन द एबसेंस ऑफ इन्फो, ये हमारा क्या हो गया एक्चुअल कंजम्पशन हुआ, मीन्स ओपनिंग स्टॉक आपके पास 35, परचेजेस 800, क्लोजिंग स्टॉक 5, इसका मतलब आपका एक्चुअल कंजम्पशन कितना हुआ 830, 40 केजी 1200, देन क्लोजिंग स्टॉक इट मीन्स आपका कितना हो गया 1190 केजी, सही है सुनो, दिस इज व्हाट योर एक्चुअल कंजम्पशन, दिस इज व्हाट योर एक्चुअल कंजम्पशन, बराबर। अब इसको कैसे हम लोग इशू करेंगे, एक्चुअल कंजम्पशन को कैसे इशू करेंगे, तो मैंने क्या बताया था कि इन द एब्सेंस ऑफ इंफॉर्मेशन हम लोग किस में जाएंगे, इन द रेशियो ऑफ फीफो मेथड, फीफो इसका मतलब पहले हम इशू करेंगे 35 केजी को और फिर हम ले लेंगे 830 minus 35 is 795 केजी, पहले हम लोग इशू करेंगे 40 केजी को फिर हम लोग इशू करेंगे 1150 केजी, 35 का अब अपने पास रेट नहीं है, 40 का अपने पास रेट नहीं है, मैंने क्या बताया कि रेट नहीं है तो अपन किस पे ले लेंगे ऑन द बेसिस ऑफ स्टैंडर्ड। जिन लोगों ने इंटर में मेरे साथ पढ़ा हुआ है वो लोग को सब बराबर से याद आ रहे होंगे पॉइंट, इट मींस इन द एब्सेंस ऑफ इंफॉर्मेशन, इन द एब्सेंस ऑफ इंफॉर्मेशन बेस्ट द बेस्ट है अपना फीफो एंड प्राइस अपना क्या रहेगा स्टैंडर्ड। 35 केजी का आपको रेट क्या रहेगा रुपीज फोर और इसका क्या रहेगा ₹3 और ये हम परचेज करेंगे इट मींस 3400 divided by 800 एंड 3000 divided by 1200, इट मीन्स 3400 divided by 800 is 0.25 per kg एंड 3000 divided by 1200 is 2.5 per kg, मतलब जो ओपनिंग स्टॉक है पहले फीफो मेथड अप्लाई किया, पहले 35 और 40 को इशू कर दिया, बाकी का रिमेनिंग करेंट परचेस से किया, इसका रेट आपका क्या रहेगा ₹4 एंड इसका रेट क्या रहेगा 3 क्योंकि स्टैंडर्ड पे, और ये जो करेंट परचेज है उसमें से ले, टेबल बनाओ सॉल्व कर दो करके, ये क्लियर हुआ कि नहीं हुआ फ्रेंड्स बोलो, परफेक्टली क्लियर होगा, एकदम आपको बेसिक से लेके चल रहा हूं, ताकि कोई ये नहीं कह सकता कि नहीं सर मैंने तो इंटर में नहीं किया था, मैं तो फॉर्मूला बाय हार्ट कर रहा था, आपको लास्ट तक आपको मेरे साथ रहना है करके ना, अप टू एंड तक मैं आपको लेके चलूंगा, सही है सुनो, एंड तक मैं आपको लेके चलूंगा, सही है सुनो फ्रेंड्स, ओके। अब आप आ जाइए, दिस इज योर टेबल, इट मीन्स स्टेप नंबर 1, मटेरियल वेरियंस बेस्ड ऑन एक्चुअल
output. What is the actual output is 1700 kg. Material variance for the output of 1700 kg. Standard actual input quantity rate amount quantity rate and amount. It means A B 800, 1200, 2000. The rate is 4, the rate is 3. 3200, 3600, 6800. Okay, now this. We should 35 at the rate of 4. At the rate of 4 and 795, 4.25. Forty, eleven fifty, 3 and 2.5. Thirty-five, seven ninety-five, forty, eleven fifty is 2020. 35 into 4, 140. 795 into 4.25, 3378.75. 120, 1150 into 2.5 is 2875. 140378.75, 120, 2875 is 6513.75. Yes, perfectly clear. ये आपने यहाँ से ले लिया 35 kg, 795, 40 kg and 11. Proper, clear है friends? Okay, first आ जाइए अपना material cost variance. क्या cost आपने सोचा था 6800? क्या कॉस्ट आपने सोचा था 6800 और एक्चुअल में क्या कॉस्ट आ रहा है 6513.75. 6800 - 6513.75 is 286.25. 286.25 adverse. Material cost variance 286.25 adverse. Go to material usage variance, material rate variance. It means A, B. Usage 800 socha tha, 1200 सोचा था, लेकिन एक्चुअली यूज हुआ 35 + 795 = 830, 40 + 1150 = 1190 × 4 and 3, 120
एडवर्स 30 फेवरेबल 90 एडवर्स, सही आंसर 120 एडवर्स 30 फेवरेबल 90, इट मींस ए 30 रेट क्या था 4 माइनस 4 इंटू 35 जीरो 4 माइनस 4.25 इंटू 795 0.25 into 795 is 198.75 adverse. Then rate 3 minus 3 actual quantity is 40 is 0. Then 3 minus 2.5 into 1150. 3 minus 2.5 into 1150 is 575 favorable minus 198.75 is 376.25 favorable. 376.25 favorable. Iska sabka total is. Tell me friends. ये आपका हो गया मटेरियल यूसेज और मटेरियल रेट. ए ए के लिए, ये बी के लिए परफेक्टली क्लियर होगा. सही है, सुनो. Then material usage variance you divide into material sub usage variance, material sub usage variance. ये हमेशा क्या रहता है, in terms of, बोलो, in terms of input. What is your input? 2000 सोचा था, 20 यूज किया, 2000 माइनस 2020. व्हेनेवर देयर इज अ क्वांटिटी पार्ट मल्टीप्लाई बाय स्टैंडर्ड रेट 6800 डिवाइडेड बाय 2000, इट मींस 2000 माइनस 2020 इनटू 6800 डिवाइडेड बाय 2000 इज 68 adverse. Then material yield variance, it means input output 2000 से output 1700, तो 2020 से 1700 divided by 2000 into 2020. It means 1700 2000 into 2020 is 1717. 1717 की जगह only 1700. 6800, what is the cost of output? 1700, and this comes to 68 adverse. इट मीन्स अगर हम इनपुट डालते हैं 2000, आउटपुट 1700, 2020 से आउटपुट अपने को आएगा 1700 एंड ये आपका 68 एडवर्स. सही है सर. एंड देन आपका आएगा मटेरियल मिक्स वेरियंस. This is A, this is B. A क्या है आपका, it means 800 out of 2000, 800 out of 2000, 1200 out of
2000 into 2020 2020 2020, 800, 2000 into 2020, 808, 1200 divided by 2000 into 2020 is 1212, right? And then actual consumption is 830 and 1190 into what is the standard rate? Standard rate is 4 and 3. It means 808 minus 830 into 4 is 88 errors. 1212 minus 1190 into 3 is 66 favorable. 88 is 22 errors. 22 adverse, 68 adverse plus 22 adverse is 90 adverse, और वो हम लोगों ने यहाँ पे निकाला था मैं। तब बेसिक से ही लेके चल रहा हूँ आपको, ताकि जब अच्छे अच्छे बड़े बड़े केस स्टडी हम लोग डिस्कस करें तो फिर अपने को प्रैक्टिकली प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए। लेकिन अभी बैठे बोलो परफेक्टली क्लियर हूँ। तो मटेरियल लेबर वेरिएबल ओवरहेड हमेशा आपका किसके ऊपर डिपेंड करेगा? ऑन एक्चुअल प्रोडक्शन। मटेरियल लेबर वेरिएबल, मैंने एक भी फॉर्मूला आप देखो मैं यूज नहीं कर रहा हूँ, आप भी हैबिचुअल हो जाओगे मेरे साथ करके ना। मटेरियल लेबर वेरिएबल ओवरहेड इज ऑलवेज बेस्ड ऑन एक्चुअल प्रोडक्शन। सही है, सुनो, मटेरियल लेबर वेरिएबल ओवरहेड इज ऑलवेज बेस्ड ऑन योर एक्चुअल प्रोडक्शन। Yes or not?